तो आज देखने वाला हूँ मैं कि वायरलेस माइक और एक ओरिजिनल ऑडियो में क्या फर्क होता है। तो सबसे पहले ले लेता हूँ एक वायरलेस माइक जो कि मैंने मीशो से मंगवाया था। अब इसको ओपन करता हूँ। माइक तो बहुत आइकॉनिक लग रहा था। अब इसे अपनी साइड पर लगा लेता हूँ, दिखाता हूँ आपको लाइव प्रूफ। तो स्वागत है आपका इस न्यू वीडियो में। आपको मेरी आवाज कैसी लग रही है? तो स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। आप बताओ ये आवाज कैसी लग रही है। अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना और फॉलो कर लेना।